हेलो गाइस, ये जनरल का 2 टन का एसी। गाइस देखिए, अब इसे हम अनबॉक्सिंग कर दिए हैं फाइनली। अब इसको हम मेजरमेंट करके पहले प्लेट इसका हम यहाँ पे लगाएंगे। तो देखिए कैसे लगाते हैं। गाइस देखिए, प्लेट लगा दिया है, मार्किंग दे दिया होल का। उसके बाद पाइपिंग करेंगे। गाइस देखिए, पाइपिंग हो गया, अब इसी लगाएंगे हम लोग। गाइस देखिए, हमारा इंडोर हमारा लग गया है परफेक्ट एकदम अच्छे से। पाइपिंग वाइपिंग सब हो गई है हमारी। देखिए, ये पाइपिंग को हम बॉक्सिंग भी करने वाले हैं, बाद में कारपेंटर से बोल के मतलब कराएंगे। देखिए, यहाँ से हमारा ग्लास कट करके पाइपिंग बाहर गया है। ये आउटडोर हमारा अच्छे से लग गया है सब परफेक्ट।